I wanted to see today, why do we express anger wrongly? और मैं देखना चाहूंगा कि हम किस तरीके से एंगर और किस तरीके से गुस्सा हम गलत तरीके से व्यक्त करते हैं. And we look at Cain. और हम केन को देखेंगे. His sin was not offering the right sacrifice. उसका जो पाप था वो ये नहीं था कि उसने सही बलिदान को नहीं दिया था. You know, so why Cain couldn't express his anger properly? और केन अपना गुस्सा सही ढंग से व्यक्त क्यों नहीं कर पाया? Because he couldn't see his sin. क्योंकि वो अपना पाप नहीं देख पाया. He's probably looking at his offering. वो अपने दान को देख रहा है. See, it's a pretty good looking offering. और ये दान तो काफी अच्छा है परमेश्वर. Can you imagine? You know, he's living right in the first generation where the curse had just come upon the earth. So his fruit probably looked really good. You know, probably great big watermelons or great big apples. I don't know what he had, but it's probably looking so good. And if you drove your car by, you want to stop and buy. और आप सोच सकते हैं कैन तो उस जमाने के अंदर दान लाया था जो पहली बार पाप दुनिया में आया था और अभी सृष्टि पाप में पड़ी ही थी तो इतना बुरा हाल नहीं हुआ था और जो वो फल लाया होगा या जो भी चीजें लाया होगा बहुत ही बड़ी होंगी बहुत ही उत्तम होंगी जैसे कि आपको भी उसको खाने का दिल करे. So he's offering looking so nice, polished red apples, big huge watermelons. I don't know what. Maybe I'm thirsty for some watermelon. I don't know. But you know, whatever it is, And Abel's that dirty, bloody sacrifice, all red and, you know, horrible looking with the neck chopped off. I said, my offering looks so much better than that. और वो देख रहा होगा कि मेरे सेब इतने लाल हैं और ये तरबूज इतने बड़े हैं और अगर मैं हाबिल की कुर्बानी को देखूं तो वो तो जैसे इसने एक जानवर को मार रखा है, गला काट रखा है, खून निकल रहा है, देखने में भी अच्छा नहीं लग रहा. You know, and he's probably wondering, it's not fair. I have such a good offering. Mine is not being accepted, but his is being accepted. और वो सोच रहा होगा कि ये सही नहीं कर रहा परमेश्वर. इतनी अच्छा दान मैंने दिया है, मेरा तो स्वीकारा नहीं गया. हाबिल का क्यों स्वीकारा जा रहा है? And so the Bible doesn't tell us, but I think it's one of two reasons. Either it was the sin of ignorance or the clear sin of disobedience. और बाइबल हमें बताती नहीं है लेकिन शायद ये पाप इसने देखा कर दिया, उसको पता नहीं कि वो क्या पाप कर रहा था या फिर शायद उसने जाके सच में अनाज्ञाकारिता करी. Maybe Cain was sleeping when daddy told him the story about how he and mummy sinned and then how God came and killed an animal and shed the blood of an innocent animal, took off the skins and made clothes for them. शायद केन सो गया होगा जब आदम और हव्वा कहानी सुना रहे होंगे अपने बच्चों को कि किस तरीके से जब उन्होंने पाप करा तो परमेश्वर आया, उसने एक जानवर को मारा, उसकी खाल उतारी और उसके कपड़े बनाए उनके. So don't sleep in church. इसलिए चर्च में ना सोएं. You may not have your offering accepted. हो सकता है परमेश्वर के पास जब आप जाएं तो परमेश्वर आपको स्वीकारे ना आपके दान को. No, somehow he did not know that without the shedding of blood there is no forgiveness of sins, there is no propitiation, there is no way that you can access God. और इसलिए शायद वो जानता नहीं होगा कि खून के बहाए बिना आपके पापों की क्षमा नहीं है, उससे आप नहीं एक बन सकते हैं और इस वजह से खून बहाना जाना जरूरी है. Or maybe he knew it. शायद वो जानता था. But he just said, well, I don't think so. उसने सोचा कि नहीं, मैं ये नहीं मानता. I don't raise those stinky sheep. I raise beautiful crops, and that is what I'll offer to God. And if God better, he better like it, and he better enjoy it, and he better accept it. उसने सोचा मैं ये गंदी सी भेड़ों को नहीं नहीं पालूंगा, मैं तो अच्छे अच्छे पौधे और पेड़ पौधे उगाऊंगा और वही परमेश्वर को दान में दूंगा और परमेश्वर भले अच्छा होगा कि इसको स्वीकार ले. Just disobedience. और ये तो अनाज्ञाकारिता है. Maybe pride. और शायद घमंड भी. How many of us have lived like that? हम में से कितने लोग कुछ ऐसा ही करते हैं? And those of us who've come out of a works background, trying to work our way. कुछ लोग जो बहुत से लोग हैं जो
कार्य को में से निकले हैं कि हाँ कार्य करके ही आगे परमेश्वर के पर पहुंचा जा सकता है. We were offering such wonderful sacrifices to God. और परमेश्वर को हम इतनी अच्छी भेंटे चढ़ा रहे थे. We were doing so much religion. और इतना धर्म के कार्य कर रहे थे. And we were almost standing saying, God, well, I'm such a good person, you better accept me. और फिर हम कह रहे होंगे शायद परमेश्वर हम इतने अच्छे व्यक्ति हैं अब तो तुम्हें हमें स्वीकारना ही पड़ेगा. You know, and God has no favorites. It's not like he said, no, I don't like you. I don't like the shape of your nose. I won't accept your offering. और परमेश्वर ऐसा नहीं है कि मुझे तुम्हें पसंद नहीं हो, तुम्हारी नाक की कृति मुझे पसंद नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें पसंद तुम्हारी भेंट को स्वीकारूंगा नहीं. God is very objective. और परमेश्वर हर चीज ढंग से करता है. He just says, show me the blood. वो कहेगा मुझे सिर्फ खून दिखाओ. Show me the forgiveness of your sins. और मुझे वो दिखाओ कि तुम्हारे पाप कैसे माफ हुए. Show me how you can come into my presence. और दिखाओ कि तुम मेरे सामने आ कैसे सकते हो. There's only one way. एक ही तरीका है. The shedding of blood. लहू का बहाया जाना. Without the shedding of innocent blood, there is no forgiveness of sins. और लहू के बहाए जाने के बिना आपके पाप माफ नहीं हो सकते. And so you know what Cain was saying, God, you better accept these vegetable, sorry for vegetarians, vegetable offering, because even though it comes from this cursed earth and where those thorns and thistles came up and you cursed the earth, God, but this is the fruit of that cursed earth. You please, God, you have to accept it. और केन शायद बोल रहा है कि परमेश्वर ठीक है आपको ये पसंद है लेकिन मैं तो यही पौधों को उगाऊंगा, इन्हीं कांटों में से फल को उत्पन्न करूंगा और आपको भेंट चढ़ाऊंगा और आपको इसको मानना पड़ेगा. Why do we express anger wrongly? हम अपने गुस्से को गलत तरीके से क्यों व्यक्त करते हैं? Second aspect of Cain's sin. दूसरी चीज जो उसके जो केन के गुस्से में देखते हैं. And our sin. और हमारे गुस्से में देखते हैं. The sin of not walking by faith. और पाप जो हम विश्वास में ना चल के करते हैं. You know, Abel was offering this sacrifice in faith, believing that God will accept this blood sacrifice, forgive his sins, and that he can come into God's presence. और हाबिल ये मान के उस भेड़ के बलिदान कर रहा था कि परमेश्वर लहू को देखेंगे, उसको स्वीकारेंगे और फिर वो परमेश्वर की उपस्थिति में आने पाएगा. Whereas Cain was not sure. और केन को नहीं पता था लेकिन he was doing it by presumption. और वो सोच समझ के कर रहा था. It's a good thing, so God better accept it. अच्छी चीज है तो परमेश्वर इसको स्वीकारना चाहिए. Like all the religions in this world. जितने भी धर्म हैं इस दुनिया में. I'm doing good work, so God better be pleased. और ये अच्छा कार्य कर रहे हैं तो परमेश्वर को खुश होना ही चाहिए. But the Bible says anything that we do that is without faith is sin. लेकिन बाइबल तो कहती है जो भी हम करते हैं विश्वास रहित हो के वो पाप में गिना जाता है. And in Hebrews chapter 11 and verse 4 it says by faith Abel offered God a better sacrifice. और इब्रानियों 11:4 में लिखा है कि विश्वास द्वारा अहाबिल ने परमेश्वर को एक उत्तम बलिदान दिया. Amen. How did he offer this sacrifice? कैसे दिया उसने बलिदान? By faith. विश्वास द्वारा. And faith is based on the word of God. और विश्वास जो है परमेश्वर के वचन में है. Abel offered it by faith in the revelation that the shedding of blood causes the forgiveness of sins. और हाबिल ने उस बलिदान को उस विश्वास के प्रकाशन में दिया कि लहू के बहाए जाने से ही माफी मिलती है. Amen. There's only one way to God. एक ही रास्ता है परमेश्वर को. And that's through the blood of Jesus. और वो है प्रभु यीशु मसीह के लहू द्वारा. Amen. It's by faith in his blood. उस लहू के में विश्वास करने में. That's why you and I here together, we have the presumption and the preposterous thing that we can enter into God's presence. Why? Through the blood of Jesus. और यही बात है कि हम और आप बिना डरे बिना झिझके हम परमेश्वर के उपस्थिति में आ सकते हैं. क्यों? प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा. Hallelujah to that new and living way. और वो एक नया और जीवता रास्ता. God, I'm not coming like Cain. मैं केन की तरह नहीं आता. Through my own works. अपने कामों द्वारा. Through what I think. मेरी सोच द्वारा. I'm coming through your prescribed way. मैं आपके बताए गए रास्ते द्वारा आऊंगा. The blood of Jesus. यीशु मसीह के लहू द्वारा. Amen. आमीन. Amen. You know, many people will be getting angry. बहुत से लोग गुस्सा हो रहे होंगे. When they find that their religion is not being accepted. कि उनका धर्म जो है वो स्वीकारा नहीं जा रहा. My testimony is as a young boy, I think I was about 12 years old. I was angry with God because my works, I was working very hard to be perfect and I realized
that it was not working. Works don't work and did not give me a sense of getting into the presence of God. और मेरी अपनी गवाही ये है कि जब मैं 12 वर्ष का था और मैं बहुत गुस्से में था परमेश्वर से, क्योंकि मैं बहुत कार्य कर रहा था, बहुत कठिन कार्य कर रहा था और कोशिश कर रहा था कि मैं स्वीकारा जाऊं और सिद्ध बन जाऊं, लेकिन सब कुछ विफल हो रहा था और मैंने को ये मैंने माना, समझ में आया कि काम काम नहीं आते. Maybe you're angry today. शायद आज आप गुस्से में हैं. Because you worked very hard to do good. क्योंकि आपने बहुत मुश्किलों से, बहुत कठिन कार्यों से आपने अच्छा कार्य करने की कोशिश की. आपने परमेश्वर के पास कार्यों के द्वारा पहुंचने की कोशिश की. But in your heart you still carry a sentence of death. You're not sure if I die, where am I going? लेकिन अपने दिलों में आप शायद अभी भी एक मौत का निशान लेके घूम रहे हैं कि आज मैं अगर मरूंगा तो मैं कहां जाऊंगा. Cain was angry. केन गुस्से में था. Another reason he was angry. एक और कारण जिसमें वो गुस्से में था. It's the sin of not processing his anger. और उसने वो पाप किया कि उसने अपने गुस्से को ढंग से नहीं कार्य में लाया. You know, all of us, we get angry. हम सब गुस्से में होते हैं. But how many of us really process our anger? और कितने लोग अपने गुस्से को ढंग से प्रतिक्रिया करते हैं उसमें. You know, most of us just fly off the handle. और हम में से बहुत से लोग तो बस गुस्सा करके कुछ भी बोल देते हैं. God had rejected the offering but not the offerer. परमेश्वर ने तो उस दान को नहीं स्वीकारा था, ठुकराया था, लेकिन उस व्यक्ति को, केन को तो नहीं उसने ठुकराया था. God asked him a question. परमेश्वर ने उसे एक सवाल पूछा. Cain, why are you angry? हे केन, तू गुस्से में क्यों है? You know, Cain should have stopped and thought. और केन को रुक के सोचना चाहिए था. You know, where is my anger coming from? ये गुस्सा मेरा कहाँ से आ रहा है? What is the source of my anger? और ये का स्रोत क्या है इस गुस्से का? You know, he is probably feeling, God has rejected me. उसको शायद लग रहा होगा कि परमेश्वर ने मुझे अस्वीकारा. You know, sometimes it's so close, our offering and us. If somebody rejects our offering, they think they've rejected us. कई बार हमारा भेंट और हम एक ही बन जाते हैं. किसी ने हमारी भेंट को ठुकराया तो लगता है कि हमें ठुकरा दिया. Sometimes people say, "What ugly clothes she wears," and they rejected me. और कई बार हम हमारे कपड़ों को कोई बोल देता है कि कितने खराब कपड़े तूने पहने हुए हैं, तो हमें लगता है कि हमें ठुकरा दिया उसने. Or look how ugly that one is. या फिर हम बोलते हैं कितना बदसूरत है वो. In North India, we look at the color of the skin. और उत्तरी भारत में हम जो खाल की का रंग को बहुत ज्यादा देखते हैं. We have lot of color prejudice, especially in North India. और उत्तरी भारत में हम रंग को बहुत ज्यादा देखते हैं. But you know, I want to tell you something. मैं आपको बताना चाहता हूँ. Cain should have distanced himself from his offering and him. और केन को उस समय अपने भेंट से अपने आप को अलग कर देना चाहिए था. He should have known God is such a loving God. उसको ये जानना चाहिए था कि वो तो एक प्रेमी परमेश्वर है. He is rejecting my offering. He's not rejecting me. वो मेरे दान को ठुकरा रहा है, ना कि मुझे. All I have to do is change the offering. मुझे सिर्फ ये करना है कि दान को बदलना है. He took it personally. उसने अपने व्यक्तिगत रूप से ले लिया. God doesn't like me. परमेश्वर मुझे पसंद नहीं करता. Abel is a favorite. हाबिल उसको ज्यादा पसंद है. I knew it. मैं जानता हूं पहले से. You know, people act like that. कितने लोग ये सोचते हैं. God doesn't love me, he loves that one all the time. She's only getting blessed, he's only getting blessed, and I don't get any blessing. और परमेश्वर मुझे प्यार नहीं करता, वो उसे प्यार करता है, हमेशा उसे ही आशीष देता है, मुझे नहीं देता. You know, injustice toward me or sin on my part, what is that's the question. Cain was supposed to investigate. Maybe he should have gone to daddy. Daddy, tell me why God has rejected my offering. और शायद उसको अपने पिता के पास जाना चाहिए था और बोलना चाहिए था, पिता, क्यों परमेश्वर ने मेरे दान को ठुकरा दिया है? See, I'm getting really upset, Dad. Can you please help me here? I'm getting mad. I'm so mad. I could kill my brother. और उसको शायद वो बोलना चाहिए था अपने पिता से कि मैं बहुत गुस्से में हूँ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे दिल करा मैं अपने बेटे को मार दूँ. Adam would have sat down with him and said, "Okay, beta, tell me, what offering did you give?" और फिर आदम वहां पर बैठ के बोलता अपने बेटे को कि मुझे बताओ तुमने क्या दान दिया है. Oh, daddy, I took the best fruit and the best crops and oh, you should have seen my offering. I want to take lot of pictures of it and put on Facebook. और शायद और केन शायद कहता कि मैंने सबसे अच्छा फल और सबसे अच्छा गेहूं, हर चीज सबसे बेहतर ली और परमेश्वर को दी. अगर मैं चाहता हूं कि मैं फोटो लगा के उनकी फेसबुक पे लगा दूं. एंड एडम ने टोल्ड हिम, यू डम क्लक, डोंट यू अंडरस्टैंड, इज दैट रियली व्हाट यू,
gosh, didn't I tell you? Were you asleep in my Bible class? और आदम शायद बोलता कि हे मूर्ख, तुझे समझ में नहीं आता, तुम क्या सो रहे थे जब मैं तुम्हें सब कुछ बता रहा था? But Cain did nothing of this. केन ने ऐसा कुछ नहीं किया. He didn't process his anger properly. उसने ढंग से अपने गुस्से की प्रतिक्रिया नहीं की. And some of you sitting here today and you have anger in different issues and you're not processing it properly. और हम में से बहुत से लोग यहाँ बैठे हुए हैं जो अलग अलग चीजों में गुस्से गुस्सा है, लेकिन हम उसको ढंग से नहीं प्रतिक्रिया कर रहे. The fourth aspect of the sin of Cain was he reacted wrongly to rejection. और जो चौथी चीज जो केन के पाप के बारे में है वो है उस कि उसने अपने अपने पाप और अपने गुस्से में कुछ गलत ही उसने कार्य कर डाला. So let's look at how did he express this anger wrongly. हम देखते हैं किस तरीके से उसने अपने गुस्से को गलत तरीके से व्यक्त किया. God tells Cain, if you do what is right, और परमेश्वर केन को कहता है कि अगर तू जो सही है वो करेगा, you will be accepted. तो तेरी भेंट ग्रहण ना होगी क्या? But if you do not do what is right, और यदि तू भला ना करे, sin is crouching at your door and desires to have you, but you must master it. तो पाप द्वार पर छिपा रहता है, उसकी लालसा तेरी ओर होगी और तू उस पर प्रभुता करेगा. Okay, so Cain is the one who didn't do something right. और केन ने नहीं करा सही कार्य. And he's getting angry. और वो गुस्सा हो रहा है. Okay, are you seeing something here? क्या आप देख रहे हैं यहाँ पर? You know, whenever we sin, we tend to get angry. जब हम पाप करते हैं तो हमें गुस्सा भी आता है. And the sin is the wrong expression of anger. It's like waiting at the door, and all you have to do is open it and say, "Hey, come in." और जो पाप है, वो एक गलत तरीका है उसको व्यक्त करने का, अपने गुस्से को व्यक्त करने का, और वो तो दरवाजे पे छिपा रहता है. दरवाजा आप खोलेंगे और वो अंदर आ जाएगा. And that's it. और वही काफी है. God is saying it that. Sin desires to have you, but you must master it. और परमेश्वर कहता है कि पाप की लालसा तेरी ओर होगी, लेकिन तुझे उसे प्रभुता करनी होगी. How do you master it? आपको कैसे उसकी प्रभुता करनी होगी? But when you hear it crouching at the door, knocking at the door, you say, "Oh, sorry, wrong number." जब आप सुनेंगे कि वो दरवाजे के बाहर छिपा हुआ है और ठकठकाता है, तो आप बोलेंगे कि ये गलत जगह है. I'm not going to open the door. मैं इस दरवाजे को नहीं खोलूंगा. I'm going to process my anger properly. मैं अपने गुस्से को ढंग से करूंगा. I'm going to humble myself before God. मैं अपने आप को दीन करूंगा परमेश्वर के सामने. I'm going to discover the root of my anger. और मैं जानूंगा कि मैं गुस्सा क्यों हूँ. I'm going to get rid of it. और वो जान के मैं उसको ठुकरा दूंगा. And I'm going to act properly in my anger. और मैं अपने गुस्से में भी पाप नहीं करूंगा. I will not sin in my anger. मैं गुस्से में पाप नहीं करूंगा. You know, Cain directed his anger towards God. और केन ने अपना गुस्सा परमेश्वर की ओर जाया किया. And today many people are directing their anger towards God. और बहुत से लोग अपना गुस्सा परमेश्वर की तरफ ले जा रहे हैं. You may be in church today. और आप आज चर्च में होंगे. But you may be angry at God. लेकिन आप गुस्सा होंगे परमेश्वर. You got like this hadtal going on. जैसे कि आप एक हड़ताल कर रहे हो परमेश्वर के विरुद्ध. You know, inside externally you've got the smile and you're saying the praise the Lord, but inside. और आप अंदर तो आप ऊपर से तो बहुत खुश लग रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आप गुस्सा हैं. It's like that Sunday school teacher that said, "Johnny, sit down." और संडे स्कूल टीचर की तरह जैसे जो जॉनी को बैठने को कह रहे हो गुस्से से. And Johnny is standing straight. और जॉनी अभी भी खड़ा हुआ है. जॉनी सिट डाउन. और जॉनी बैठ जाओ. इवेंचुअली जॉनी सिट्स डाउन. और फिर जॉनी बैठ जाता है. एंड देन द टीचर आस्क्स हिम, आर यू ओके जॉनी? फिर वो टीचर उसे पूछती है कि तो क्या तुम ठीक हो जॉनी? ही सेइंग आई एम सिटिंग ऑन द आउटसाइड बट आई एम स्टैंडिंग ऑन द इनसाइड. जॉनी कहता है मैं वैसे तो बैठा हुआ हूं, लेकिन मन में मैं खड़ा हुआ हूं. And some of us are, you know, sitting on the outside, but inside you're standing angry against God. और बहुत से लोग हम में से शायद यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन मन में हम खड़े हुए हैं परमेश्वर के विरुद्ध. They perceive God as their enemy. वो परमेश्वर को अपने शत्रु मानते हैं. He's the one rejecting my offering. और वो हमें ठुकरा रहा है. He's the one not answering my prayer. और वो मेरी प्रार्थना को स्वीकारता नहीं. He's the one that the world is in such a mess today. और उसकी वजह से दुनिया का आज ये हाल है. You know how? You know, we see a problem in people, the very problem we have in our lives, we see it in someone else and we get so angry.
और कई कितनी बार ऐसा होता है जो हमारे जीवन में परेशानी होती है या अपने मेरे जीवन की जो मैं जो मेरी गलत बात होती है अगर मैं किसी और के साथ सामने देख लूं किसी और के जीवन में देख लूं तो उसको देख के मैं कितना गुस्सा हो जाते हैं. लाइक वी ड्राइव बैडली ऑल द टाइम, वी कट रेड लाइट्स एंड वी overtake from the left side, but somebody does it to us, how dare he? और हम बहुत ही गलत तरीके से गाड़ी चलाते हैं, हम लाल बत्ती को कूद जाते हैं और दूसरी दिशा से हम दूसरों आगे जाते हैं, लेकिन कोई हमारे साथ ऐसा कर दे तो हम कितना गुस्सा हो जाते हैं. And perhaps you know Cain is thinking, you know, God loves Abel more than me. और केन शायद सोच रहा है कि हाबिल को परमेश्वर ज़्यादा प्रेम करता है. And his anger is directed to God. उसका गुस्सा परमेश्वर के विरुद्ध है. But since he can't catch God to beat him up, क्योंकि वो परमेश्वर को तो पकड़ नहीं सकता, उसे पीट नहीं सकता. He catches the one he perceives as the one God loves. तो वो उसको पकड़ लेता है जिसको जो से लगता है कि हाबिल को प्रेम करता है परमेश्वर, तो उसी को वो पकड़ लेता है. Isn't that what's happening in India? और यही तो भारत में हो रहा है. The Holy Spirit is moving. पवित्र आत्मा चल मंडरा रहा है. Lot of people are turning to Christ. बहुत से लोग परमेश्वर में आ रहे हैं. And suddenly they say, no, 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 this can't be. It can't be God. It's these people who are giving inducement, who are paying money and converting people. So let's catch the Christians and beat them up. और ऐसा हो नहीं सकता. ये सच में ये जो अगर लोग परमेश्वर में यीशु मसीह में आ रहे हैं तो पैसे के लालच से आ रहे होंगे, ज़रूर कोई ना कोई चीज़ इनको दी जा रही होगी, तो ये गलत है. हो ये ईसाई लोग ही हैं जो लोगों को बना रहे हैं ईसाई, तो इन्हीं को पकड़ के मारते हैं. इट्स अ रॉन्ग एक्सप्रेशन ऑफ एंगर. और ये गलत है, गलत तरीके से अपने गुस्से को व्यक्त करना है. द अपोस्टल पॉल व्हेन ही वाज सॉल ऑफ टार्सस ही वाज डूइंग दैट. और जो जो अपोस्टल जो प्रेरित पॉलूस था वो यही कर रहा था जब वो सॉल था. He was so angry that Jews were turning to Christ. और वो इतना गुस्सा था कि यहूदी जो थे वो यीशु मसीह के पीछे जाने लग रहे थे. Going from town to town catching people who were Christians and getting them stoned to death. और वो शहर से शहर जा रहा था और उन यहूदियों को पकड़ रहा था जो ईसाई बन गए और उसके बाद उनको पथराव करके मार रहा था. He couldn't catch the real perpetrator of this movement, which is the Holy Spirit, so he was catching the people. और वो असली में जिसको पकड़ना चाहता था, जो पवित्र आत्मा था जिसके द्वारा सारे के सारे लोग परमेश्वर में आ रहे थे, उसको तो वो पकड़ नहीं पा रहा था, इसलिए वो ईसाइयों को पकड़ रहा था. How anger can be so misguided? क्या आप समझ सकते हैं कि गुस्सा कितना आपको भरमा सकता है? You know the very thing that he loved God, Saul of Tarsus loved God, and he's ending up, you know, killing the people of God. और जो शाऊल था वो सच में परमेश्वर को प्रेम करता था, इसलिए वो परमेश्वर की आज्ञा को मानना, उसको लगता था वो परमेश्वर की आज्ञा को मान रहा है जब वो ईसाइयों को मार रहा है. We must process anger properly. हमें समझना होगा अपने गुस्से को ढंग से. Why am I angry? मैं क्यों गुस्सा हूँ? Is it valid that I'm angry about this situation? क्या ये सही है कि इस परिस्थिति में मैं गुस्सा होना चाहिए? Is it because of my own sin? क्या मैं अपने पापों की वजह से कर रहा हूँ? My own pride. मेरे अपने घमंड की वजह से. I'm trying to find, throw that blame on someone else. कि मैं किसी और पे इसका दोषारोपण करना चाहता हूँ. I want us to break at this time and come to the communion table. और इस वक्त हम प्रभु भोज में आएंगे. And you know, we see that as we celebrate communion, Jesus died because of the anger of people. और हम यहाँ देखेंगे कि प्रभु भोज में कि यीशु की मृत्यु लोगों के गुस्से की वजह से हुई थी. They were so angry at him. वो उससे गुस्सा थे. Even though he loved them, he healed all their sick, he fed them, he taught them. भले ही वो उनसे प्रेम करता था, उनके सारे बीमारों को चंगा करा, उनकी मदद करी, उनको सिखाई शिक्षा, लेकिन फिर भी वो क्रोधित थे. Finally they shouted, crucify him, crucify him. और आखिरकार उन्होंने चिल्लाया कि क्रूस दे दो इसे, क्रूस दे दो. You know, as we come to this table, और जब हम इस मेज पे आते हैं, we see that Jesus gave his life. He took your anger and mine on the cross. तो जब यीशु ने अपनी जिंदगी दी थी तो उसने हमारा गुस्सा और तुम्हारा गुस्सा उस क्रूस पे ले लिया था. Sinful as it was. जितना वो पाप में गुस्सा था. He could have said, I've had enough of this. और वो कह सकता था कि बहुत हुआ. He could have said, Father, 12 legions of angels right now, please. और वो कह सकता था, पिता, मुझे चेलों की सेना, मुझे फरिश्तों की सेना भेज दो. And make these people toast. और इन लोगों को जला डालो. But he said, Father, forgive them. लेकिन वो कहता है कि परमेश्वर पिता इनको माफ कर दो. Jesus took Cain's anger upon himself. यीशु ने केन का गुस्सा अपने पे ले लिया. He took your anger.
उसने आपका गुस्सा ले लिया. He took my anger. मेरा गुस्सा ले लिया. He took my sin. मेरा पाप. And your sin. आपका पाप. And he shed his precious blood. और उसने अपना कीमती खून बहाया. For the forgiveness of our sins. ताकि हमारे पाप माफ हों. To bleed out from our lives all anger. ताकि हमारे जीवन से सारा का सारा गुस्सा निकल दिया जाए. As we come to this table. जैसे इस मेज में आते हैं. Whatever anger that you may have in your life. जो भी गुस्सा आपके जीवन में हो. Can you put it all on Jesus? क्या आप वो सब क्रूस पे डाल सकते हैं? Lord, I can't handle this anger. मैं इस गुस्से को अब नहीं संभाल सकता. I can't process it correctly. अब मैं इसको नहीं ढंग से ले सकता. Many things make me angry. बहुत चीजें मुझे गुस्सा दिलाती हैं. I give it to you. मैं आपको देता हूं. I receive your peace. और आपका शांति. I want to say like you, Jesus. मैं आपके जैसा रहना चाहता हूं. All those who have hurt me. जितने लोगों ने मुझे चोट पहुंचाई है. Father, forgive them. पिता उन्हें माफ कर. They don't know what they are doing. वो नहीं जानते कि वो क्या कर रहे हैं. And forgive me, God. और मुझे माफ कर. Where I have expressed my anger wrongly. जहां मैंने अपना गुस्सा गलत ढंग से दिखाया है. Bless your people. लोग परमेश्वर अपने लोगों को आशीष. Today we want to go out of this place. आज हम इस जगह से जाएंगे. Without holding anger in our hearts. बिना गुस्से के. Processing anger properly. हम अपने गुस्से को ढंग से लेंगे. Humbling ourselves before you. हम दीन बनेंगे. And receiving your peace.